हेलो गाइस, हेलो आप सबका स्वागत है आपके फेवरेट रिएक्शन चैनल में। और आज हम लेके आए कपान के इंटरवल सीन का रिएक्शन। और सूर्या की जो मूवीज है वो कमाल की होती है। और कपान एक मतलब ऐसी मूवी है जिसका मैं भूल ही गया इसका सीन विन करना, क्योंकि वो बहुत ही मतलब लोगों ने पहले में बहुत रेकमेंड की थी जब ये आई थी मूवी, और ये रिलीज हुई तो लोगों को पसंद भी काफी आई थी। और ये कुछ थोड़ा स्पाई के ऊपर है, स्पाई से ज्यादा मेरे ख्याल से थोड़ा सा एक बॉडीगार्ड के ऊपर है, क्योंकि यहाँ पे सूर्य जी जो है वो उनके बॉडीगार्ड बने हैं मोहनलाल सर के, और मोहनलाल सर प्रधानमंत्री हैं देश के, तो देखने में मजा आएगा। और क्या होता है इसके अंदर। यस, ये मूवी को रिलीज हुए हुए ऑलमोस्ट 1 ईयर तो हो गया है, बिकॉज 2019 के सितंबर में ये रिलीज हुई थी। एंड इस मूवी के डायरेक्टर है केवी आनंद जी। एंड सूर्या जी की मूवी देखने में वैसे भी बहुत मजा आता है, बिकॉज इनकी एक्टिंग जो है वो नेक्स्ट लेवल एक्टिंग होती है। हमने एक और ट्रेलर का रिएक्शन भी किया था सुरा राय पोट्रू का, उसमें भी हमें इतना मजा आया था। एंड ये भी अब इंटरवल सीन है, देखते हैं कि इसमें क्या होता है। भाई ये इंटरवल सीन है तो कुछ ना कुछ तो इसके अंदर कहीं क्लिफ हैंगर होगा ही, यस ऑफ कहीं ना कहीं कुछ ना कोर्स, कुछ छोड़ेंगे, तो देखते हैं कैसा होता है। तो आप भी देखो, हम भी देखते हैं। लेट्स लेट्स स्टार्ट। நா பேச வந்தது இந்த குழந்தைகளை பாடிட்டாங்க. இந்த பாட்டை யார் எழுதினது? பாட்டை நான் தான் எழுதினேன், இவங்க தான் டியூன் போட்டாங்க. ஒரு முஸ்லீம் டீச்சர் எழுதி ஹிந்து டீச்சர் டியூன் போட்டது. கள்ளம் கபடம் இல்லாத இந்த குழந்தைகள் குரல்ல கேட்டப்போ மனசுக்கு ரொம்ப நெகிழ்வா இருந்துச்சு. வெள்ள நிவாரணத்துக்காக முதல் கட்டமா 1000 கோடி ரூபாய் நிதி ஒதுக்கிறேன். போர்க்கால அடிப்படையில எல்லா பாதிப்புகளும் சரி செய்யப்படும். மழை வெள்ளம் இயற்கை மனிதர்களுக்கு கொடுக்கிற துன்பம் தற்காலிகமானது. ஆனா ஒரு மனுஷன் இன்னொரு மனுஷனுக்கு கொடுக்கிற பாதிப்புக்கு என்ன நிவாரணம்னு யோசிச்சு பரிணாம வளர்ச்சியில இயற்கை ஒரு விதி வச்சிருக்கு. ஒவ்வொரு ஸ்டேஜிலையும் தன் பலவீனத்தை கரெக்ட் செஞ்சு பலமான உயிரினமா ஆகியிருக்கு. இதுதான் இயற்கை நமக்கு சொல்ற அற்புதமான மெசேஜ், லெசன் அண்ட் அட்வைஸ். நாமும் நமது தவறுகளை அடுத்த தலைமுறைக்கு போகாம திருத்தணும். மதத்தை காரணமா சொல்லி பல வருஷமா நடந்துட்டு இருக்கிற வெளிநாட்டு சூழ்ச்சியில சிக்கி அப்பாவி ஜனங்க அநியாயமா பாதிக்கப்படுறாங்க. சில இளைஞர்கள் தவறான பாதைக்கு போயிட்டு இருக்காங்க. முதல்ல குழந்தைங்க மனசுல அன்பையும் அஹிம்சையையும் விதைக்க, இந்த குழந்தைங்க அன்பான இளைஞர்களா வளர்ந்து நிக்கிறப்போ காஷ்மீரும் ஒரு சொர்க்க பூமியா மாறிடும். அழகான அமைதியான காஷ்மீரை மறுபடியும் கொண்டு வருதுதான் என்னோட லட்சியம். ஜெய் ஹிந்த்! லேண்ட்மைன்ஸ்ல கை கால் இருந்தவங்க அங்க இருக்காங்க சார். வி நீட் டு லீவ் சார். ஒரு நிமிஷம் பாத்தீங்கன்னா ரொம்ப சந்தோஷப்படுவாங்க. பைனோ அங்க இருக்காங்க. அங்க இருக்காங்க சார். நோ சார், தேர் இஸ் எ சேஞ்ச் இன் தி ரூட். அஜில் இஸ் ஷெட்யூல்ல இல்ல, புரோட்டோகால் தெரியும்ல. இட்ஸ் எ குட் போட்டோ ஆப்பர்சூனிட்டி, நாள் நியூஸ்ல ஒரு மாதிரி கேட்சியா இருக்கும். காஷ்மீர்ல நோர் சமர் தம்பி நியூஸ் ஆகி என்ன கேர் பண்ண போறீங்க? சோ ஃபைண்ட் அதர் ஓகே. எப்படி இருக்கப்பா? நல்லா இருக்கேன். என்ன பேரு? அபு சலீம். வணக்கம் பாதுகாவலரே. உங்க பேர் என்ன? ராகுல் ஹமீத். Eagle One, do you copy? Who's this? SPG's network. Crypto algorithm has been hacked. இப்போ நீ நானும் மட்டும்தான் பேச போறோம். உனக்கு இன்னொரு டெமோ காட்டுறேன்னு சொன்னேல்ல, ரோஜா பூ மாதிரி. எவ்வளவு அழகான குழந்தைங்க. உங்க பிஎம் இன்னும் கொஞ்ச நேரம் இருந்து காட்டு ரசிச்சிருக்கலாம். அந்த குழந்தைங்கள வருங்கால டாக்டர் இன்ஜினியர் விவசாயிங்க, ஒரு ஃபியூச்சர் பிரைம் மினிஸ்டர் கூட இருந்திருக்கலாம். பிஎம் கொல்ல போற என்ன மாதிரி ஒரு அசாசன் கூட அவங்களுக்குள்ள இருக்கலாம். கில்லாடிடாலே டக்குன்னு பிடிச்சிட்ட.
உங்க பிஎம்க்கு வெச்சது அவர் அவசரமா போறப்பட்டாரு பாவம் இந்த குழந்தைங்க மாட்டிட்டாங்க இன்னும் just 25 seconds நோ Get up. 10. Sir, we should move. 6. 4. Cover Victor! Move! Okay, it's here. My dear Kadir, நீ பண்ணது கரெக்டா தப்பா This is just the beginning of the game. திரும்பவும் தோக்கிறதுக்கு தயாரா. मुझे लगा नहीं था यहाँ पे वो मोहनलाल सर की उस तरीके से डेथ दिखा देंगे अब प्राइम मिनिस्टर जो बने हैं उसकी डेथ दिखा देंगे बिकॉज वही तो मेन टारगेट है विक्टर वही जो कह रहे थे और अगर प्राइम मिनिस्टर को ही मार दिया तो उनके जो प्रोटेक्टर है जो मेनली जो पूरी मूवी का नाम है कप्तान और जो बॉडीगार्ड वो बने तो उसका मतलब ही क्या रहा वो क्या करेंगे या तो पूरा या तो सेकेंड हाफ में रिवेंज करेंगे किस तरीके से बाकियों को मारने के लिए मतलब क्योंकि अगर आपको मेन टारगेट ही मर गया तो आप काय के प्रोटेक्टर हुए किस तरीके से बचा पाए और यही मेरे ख्याल से पूरी मूवी में उनके ऊपर सवाल उठेंगे क्योंकि किस तरीके से वो बच्चों को बचाने गए उन्हें वो दो ऑप्शंस दिखे थे लाइक एक वहाँ पे बैग दिखा था और साथ में वो बच्चा दिखा था जिसके पूरे माथे में पसीना था और दिख रहा था वो बहुत ज्यादा स्ट्रेस्ड है तो वहाँ पे उसको वो रोक सकते थे और वहीं उसी पे ध्यान दे सकते थे बजाय इसके वो बच्चों पे जाने पर उन्होंने वो बच्चों को प्रेफर किया और फिर वहाँ पे उनको बचाने की कोशिश की तो मेरे ख्याल से अभी मूवी के सेकंड पार्ट में शायद उसके ऊपर बहुत क्वेश्चंस उठेंगे कि उन्होंने ऐसे प्रधानमंत्री को क्यों छोड़ा यस ऑफ कोर्स इस पूरी सीन में एंड में तो ये दिखा है कि पीएम जो है उनकी डेथ हो जाती है बट जो ये थे सूर्य जी जो थे मतलब इनकी ये काफी अच्छे से प्रोटेक्ट कर रहे थे ये तो बहुत अच्छे से दिखाया गया क्योंकि वो हर जगह नजर रख रहे थे फिर जब स्पीच दे रहे थे पीएम तब भी उनकी बीच में भीड़ के अंदर नजर चली गई एंड वो जो स्टोन्स के साथ उन्हें पकड़ा था वो पकड़े गए एंड उन्होंने ऐसे लाइक 3 o'clock करके उन्हें इशारों से बोला एंड वो पकड़े गए उसके बाद भी उनके पूरे एरिया पे नजर थी एंड उसके बाद जो जिसने बॉम्ब प्लांट किया था वो उन्होंने सबके जो डिवाइस थे वो डिस्कनेक्ट कर दिए थे सिर्फ इन्हीं के साथ वो कनेक्टेड थे एंड इन्हें इतनी बुरी तरीके से धमकाया एंड प्रेशराइज किया उसके बाद भी इनकी हर जगह नजर गई एंड इन्हें फाइनली वो बैग दिख गया बट बड़ी बात ये थी कि सिर्फ एक बैग ही नहीं दिखा इन्हें एक और चीज दिखे वरना ऐसा होता ना कि लाइक एक ही बैग होगा दो तो नहीं होगा बट इनकी दोनों जगह नजर चली गई और वो बच्चे को भी फिर उन्होंने जो उनके पार्टनर्स थे उनको इशारा कर दिया कि इस बच्चे के साथ भी कुछ ना कुछ गलत है तो उनके पार्टनर्स ने वो संभाला एंड उन्होंने वो बैग फेंका तो एक बॉम्ब ब्लास्ट तो इन्होंने बचा लिया बट अनफॉर्चुनेटली दूसरा हो गया
अब देखते हैं कि सेकंड पार्ट में तो पता नहीं अब क्या होगा, क्योंकि पीएम की डेथ हो गई है इंटरमिशन में, या पता नहीं आगे तो क्या होगा, बट ऑफ कोर्स काफी अच्छा खासा रिवेंज ही बताया गया होगा आगे भी। और मेली जो टेररिस्ट बना था उसका भी कैसा था, लेकिन जैसे उसने देखा कि उन्होंने अपना पाथ चेंज किया, हाँ। तो पहले जाने वाले स्पीच देते ही, पर जैसे फिर वो उनके पास गए जिनको बॉम्ब में जो लैंड माइंस में जिनका हाथ या पैर डैमेज हुआ था उनके पास गए, तो तब वो एक्टिव हो गए थे। तो मतलब अगर वो कुछ अपना पोजीशन चेंज नहीं करते प्राइम मिनिस्टर, तो क्या वो पूरे में एक्टिव होते या नहीं, हाँ। होते, या फिर वो ऐसा ही वेट कर रहे थे शायद कि ऐसी कोई कमी मुझे मिले कहीं पे तो मैं एक्टिव हूँ। और वैसे ही जैसे उन्हें दिखी तो उन्होंने फटाफट एक के बाद सबका वो ईयरफोन तोड़ा, और मतलब क्या कहते हैं कनेक्शन तोड़ा, और उसके बाद यहाँ पे उनके ऊपर अटैक कर दिया। तो बहुत ही अच्छा वेल बनाया हुआ सीन था किस तरीके से यहाँ पे टेररिस्ट ने उनको चैलेंज किया है। अब देखना रहेगा सूर्य जी का रिवेंज कैसे होता है इसमें, और देखते आगे के सीन्स कैसे होते हैं। तो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएगा, और ऐसे लाइक करते जाइए, कमेंट करते जाइए, शेयर करते जाइए, सब्सक्राइब करते जाइए। बाय।